औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त शुएब खालिद बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल साहिवाल बकरा टीवी। तो दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि वीडियो मेरी पूरी देखनी है। आज दो गब्बन तैयार बकरियाँ जो है ना आपको दिखानी है और सनम भाई से मुलाकात भी करवाऊँगा आपको। और दोस्तों से मेरी गुजारिश है बार बार कि मेरे जो नए चैनल पे आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों आप मेरी बैक साइड पे देख रहे होंगे सनम भाई खड़े हैं और उनके पास जो है ना दो बकरियां हैं, शौक़ वाली बकरियां हैं, अच्छी बकरियां हैं। तो चलते हैं, आपको वीडियो की जानिब ले चलते हैं। तो वीडियो ज़रूर पूरी देखनी है। अस्सलाम वालेकुम सनम भाई। वालेकुम सलाम। सनम भाई क्या हाल है? ठीक हो? खैरियत है? शुक्र अल्लाह पाक का। आप सुना शुएब भाई ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह पाक। सनम भाई क्या बात है, माल जो है ना बिल्कुल आप कम लेके आ रहे हैं और बहुत कम लेके आ रहे हैं। माह रमज़ान है ना, तो अभी ईद आ रही है आगे। ईद अच्छा के बाद इंशाल्लाह ताला लाटें आएंगी, बड़ी लाटें। अच्छा, बकरियों की लाटें आएंगी या मादियों की लाटें आएंगी या बच्चों की बकरे ही लाटें? आएंगे, बकरियां ही आएंगी, पट्ठे ही आएंगे, हर तरह का माल आएगा हर इंशाल्लाह। किस्म का जानवर हाँ आएंगे। जी। तो अभी जो ये जो दो बकरियां हैं जी ये जी एक पीतल में है, काले डब्बे में। जी जी, ये शौक वाली बकरियां हैं माशाल्लाह। शौक वाली बकरियां, हाँ जी। ठीक। ये तैयार बकरी कितने माह की गब्बन है? ये तकरीबन 15 से 20 दिन सोने में लेती है। 15 से 20 दिन हाँ सोने में जी। लेती है, ठीक हो गया। चीज़ ये चेक आपको करें, ये लावा चेक करना। बिल्कुल तैयार है। तैयार बकरी है, ठीक हो गया। ये फेस चेक कर लें बकरी का। कितने दांत है मुँह से? ये अभी चौगी है, फ्रेश चौगी। फ्रेश 4 दांत है, ठीक हो। इसको पकड़ के चलाएं ज़रा इधर। सनम भाई लेट आपने छोड़ दें, इसको चला दें, छोड़ दें। चेक करें माशाल्लाह। ये सनम भाई सुआ इसका कितना है? ये अभी फर्स्ट टाइम मार है। फर्स्ट टाइम है, हाँ जी। ठीक हो गया। फर्स्ट टाइम बकरी का जो है ना सुआ है, फर्स्ट टाइम इसने बच्चे देने हैं, ठीक है। एक्टिव जानवर है ना, कोई नुकसान तो नहीं है? बिल्कुल ठीक है, कान से कभी नहीं ना पकड़िया। अच्छा, कान से हाँ। पकड़ने नहीं दे रही है। हाँ जी। अच्छा, ये घर की रखी हुई बकरी है या आपने कोई मंडी वगैरह से या किधर से खरीदी है? रेवड़ों से ली है। अच्छा, रेवड़ से ली हाँ, है, रेवड़ से ली है। ठीक हो गया। यानी कि गारंटी के साथ मिलेगी, गब्बनी भी गारंटी के साथ है। कितने दिन अंदाजन लेती है? ये तकरीबन 20 दिन ले जाएगी, 20 दिन। 20 दिन ले बिल्कुल तैयार जाएगी, है, लेवा चेक करा, बिल्कुल तैयार है। बिल्कुल तैयार। अच्छा, अभी इसका रेट बताएं हमें। रेट 45,000। ना करें सनम भाई, आपने गिफ्ट नहीं, देना है, ईद का गिफ्ट है, ईदी गिफ्ट इंशाल्लाह है। ताला ईद का गिफ्ट होगा। चीज तो चेक करे ना, ये चीज़ माशाल्लाह ज़बरदस्त है, अमृतसरी बीतल में है, ठीक है, जी। ज़बरदस्त है। मैंने तो रेट 60-65 रेट नहीं किया, मैंने 45 रेट किया। नहीं, फिर भी ज़्यादा। ईद का गिफ्ट देना है अपने भाइयों को। 42,000 हो जाएगा फाइनल रेट दे। फाइनल। ईद का गिफ्ट देना है यार आपने, बार बार मैं आपको बोल रहा हूँ कि ईद का गिफ्ट देना है आपने। 38,000 हो जाएगी। 38,000 फाइनल? 38 और ही गुंजाइश हो जाएगी मोबाइल फोन अच्छा, पर। कॉल पे और भी गुंजाइश हाँ हो जाएगी। सनम भाई कह रहे हैं ऐसे 38,000 बोल दिए सनम भाई ने। तो हाइट लेंथ वाली माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़ है, बकरी है। बाजी ਜਿਹੜੀਆਂ खाली पट्ठा होंदियां ना, ਜਿਹੜੀ गबड़ा नहीं होंदियां, सही। इस तरह दी ਉਹਨਾਂ ਦਾ 35 मोल कर देते। वो भी आप काम करते हैं, सही बात है हाँ आपकी, काम करते हैं, रेट सुनते रहते हैं। 38,000 ठीक है सब, लेकिन कॉल कोई भाई करे तो जो है ना ज़रूर मुनासिब करना हो है। जाएगी बाजी, ईद का गिफ्ट होसी भाइयां वाला। ठीक हो गया, छोड़ दो इसको, छोड़ दो। दूसरी बकरी चेक कराओ हमें। ये भाईजान बकरी है, 38,000 बोल दिया है। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह और भी कम करेंगे। ठीक हो गया, सनम भाई से अपने बात कर लेनी है। अभी सनम भाई का नंबर भी आपको लेके देते हैं। सनम भाई जी जी, अपना मोबाइल नंबर बताएं ज़रा। 0314 0314 32 75 75 101 101 WhatsApp भी है, 0314 कॉल ही 32 है। 75 101 सनम भाई का नंबर है। कॉल व्हाट्सअप दोनों बने हुए हैं। अच्छा कॉल सनम तो भाई, भाई साइकिल पे जो है आप वर्जिश करते हैं? जी जी बिल्कुल करते हैं। अच्छा, वो आपका मोटापा ज़्यादा हो रहा है ना दिन ब दिन, मैंने सोचा पता नहीं आप। अच्छा, को भाई जी आल पाकिस्तान मौजूद है। कोई भाई जिथे ही कहेगा ना अपन भाइयों को पहुंचा देंगे। कोई भाई इतिहास लेवना चाहे तो कोई मसला नहीं, आप को आ जाए। लोकेशन बता दें, लोकेशन बता दें। लोकेशन अपनी साहिवाल है, साहिवाल बाईपास ते आले फर रोड ते आते 101 नाइन अपना पिंड है।
भाई जी जिथे साहिवाल बकरा मंडी लगती है ना बिल्कुल अपने जेड़े ना अड्डे दे उत्ते लगती पेंट दे बिल्कुल ना गांव के स्टॉप के ऊपर हाँ जी। बिल्कुल मंडी लगती है साहिवाल बकरा मंडी, जिसकी हम अपडेट भी देते हैं और इस पर लोकेशन भी बताते हैं। वही सनम भाई की लोकेशन है और अजवा सिटी के बिल्कुल करीब है ना, बिल्कुल जो अभी बन रहा है ना टाउन अजवा सिटी, उसके बिल्कुल करीब है। माशाल्लाह सनम भाई मक्खी चीनी, प्योर मक्खी चीनी में है, प्योर मक्खी चीनी में, ये चेक करे, प्योर मदरसा मंडी, प्योर मदरसा मंडी की मक्खी चीनी में। कितना सूआ है इसका? ये तकरीबन फर्स्ट टाइम आ रहा है बिल्कुल। अभी जो है ना दूध ये सुखा गई है। अच्छा, दूध खुश कर गई है। 3.5 महीने की गब्बन है कन्फर्म। ठीक हो गया सनम भाई, ये 3.5 महीने में वो दूध खुश्क हो जाता हाँ है? जी बिल्कुल हो जाता है। नहीं, कई बकरियां होती हैं जिनका दूध होता है 3.5 महीने में भी होते हैं। खुश्क कर जाती है कई बकरियां। अच्छा, कई ये खुश्क कर गब्बन जाती की निशानी होती है कि बकरी जो है ना दूध खुश्क कर जाती है। अच्छा, दूध के अलावा और क्या निशानी होती है? और दूध जो है ना वो तमाम सुखा अच्छा, मैंने जाती है। देखा है कि कई व्यापारी भाई होते हैं ना, वो बकरी के नीचे हाथ लगा के करते हैं, वो क्या महसूस होता है तो पता चलता नहीं है? वो तो वैसे नहीं, वो नहीं पता तो चलता है ना जब आप दूध वाले को निकाले ना तो चीड़ निकलती है, ऐसे चीड़ जो होती है उस वो पक्की निशानी गब्बन की। सही है। तो माशाल्लाह ये बकरी का कलर एंड प्रिंट भी अच्छा है। कितना सुबह पहला है? नहीं फर्स्ट टाइम मारे, पहले एक सुबह पहला ही मैं बोल रहा हूँ ना कि सेकंड टाइम आ रहा है, सेकंड टाइम मारे। सेकंड टाइम आ रहा है, दूसरा सुबह इसका। ठीक हो, इसका मुंह चेक करवाएं। ये चल ठीक हो गया। तो सनम भाई इसका रेट क्या कर रहे हैं? 40,000 दी हो 40,000 रुपया? चाले भाइयों नु ना ईद दा तोहफा है, ईद का गिफ्ट ही देना सनम भाई आपने। बाजी 70 मोल कर देन 65 आपा भाइयों ने ईद दा भाई gift वो दे। करते हैं, रेट करते हैं, लेकिन हमने कौन सा ले लेनी है? हमने तो उसी रेट पे, जिधर हमने मुनासिब लगी हमने उसी रेट पे लेनी है। सनम भाई फाइनल रेट दें, ईद का गिफ्ट भी बोल रहे हैं और रेट भी ज़्यादा मांग रहे हैं। भाई रेट मैंने तो चलो 1000 और कम हो जाएगा। नहीं फाइनल रेट दे। 36,000 नहीं फाइनल रेट दे। भाइयों में से 35,000 हो जाए। 35,000 फाइनल लास्ट है, फाइनल लास्ट। और फाइनल करें? नहीं 35,000 हो जाए। नहीं, थोड़ी सी मोहब्बत करें। मोहब्बत सारी पा दी मगर राही का नहीं। अच्छा, पीछे मोहब्बत ही ख़त्म हो गई है। अच्छा सनम भाई, अभी ये अगर दोनों को इकट्ठियाँ दोनों हमें दिखा दें, इसको छोड़ दें, इसको चला के चेक करवाएं, बकरी की चाल तो चेक करें। बिल्कुल माशाल्लाह बकरी तो एक्टिव है ना, चेक करें। सनम भाई अभी इन दोनों का आपने पैकेज देना है, दोनों का पैक अलग अलग तो रेट आपने बता दिया ना, अभी दोनों का पैकेज देना है। दोनों रखने के लिए बेस्ट हैं। अच्छा, ब्रीडर किस तरह के ब्रीडर से ब्रीड करवाई है? अच्छे ब्रीडर हैं जो इससे ये क्रॉस। ब्रीडर की क्वालिटी है, गारंटी होगी? बिल्कुल गारंटी होगी। सही हो गया। अभी इनका पैकेज दे दें आप, दोनों का इकट्ठा, दोनों के इकट्ठा पैकेज। इकट्ठे लेंगे ना तो 72,000 में हो जाएंगे। 72,000 में? 72,000 में दोनों हो जाएंगी फाइनल। ये ऑफ़र दे दी है, मज़ीद थोड़ी सी ऑफ़र में आपने गुंजाइश निकालनी है, 70,000 हो जाएगा। चलो शेब भाई क्या 70,000 हो जाए, 68,000 हो जाएगा। नहीं रेट में यकीन फाइनल कर दिता, तैयार हो बकरियां 3.5 महीने की गब्बन। चलें 68,000 कर लें। चलो 68,000 हो जाए, 67,000 कर लें। ईद का गिफ्ट देना है तो ईद का गिफ्ट दे दें। कह दे तो 67,000 हो जाए। 66,000 कर नहीं लें। इससे कम नहीं। नहीं 66,000 आखिरी रेट 66,000 कर लें। नहीं चलो 1000, चलो 67,000 हो जाए। नहीं 66,000 नहीं 67 ठीक है। सना भाई 66 ठीक है, जिधर 60 है उधर 66 हो गया, कोई मसला चलो नहीं। ये फाइनल है, इससे आगे गुंजाइश नहीं है। गुंजाइश। नहीं कोई कॉल पे हो या कोई मोहब्बत वाला भाई हो तो कर लेना। चलो ठीक है, थोड़ी बहुत ही हो जाएगी, ज्यादा नहीं। ये सनम भाई ने ऑफ़र दे दी है 66,000 में जो है ना दोनों बकरियां मिल जाएंगी, तैयार बकरियां। एक अमृतसरी बीतल में है। इतना रेट नहीं करेगा ऐसी बकरियों का, पट्ठों का इतना रेट करते हैं जो खाली पट्ठे होती हैं। ये आप चेक कर सकते हैं, दोनों बकरियां एक काले डब्बे में है अमृतसरी बीतल में और एक मक्खी चीने में। दोनों तैयार बकरियां सोने के लिए, एक का पहला सूआ है, एक का दूसरा सूआ है। और 66,000 जो है ना सनम भाई ने फाइनल रेट दे दिया है। ये भाइयों ने ईद का गिफ्ट है। ठीक हो गया सनम भाई, इंशाल्लाह आपसे दोस्त रब्ता करेंगे तो मज़ीद मोहब्बत भी करनी है। दे दीजिए हमें इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफ़िज़ पाकिस्तान।